मेक्सिको में आए भीषण भूकंप का वीडियो सामने आया है, जिसमें ऊंची ऊंची इमारतें खिलौनों की तरह झूलती नजर आ रही हैं। भूकंप के तेज झटकों से पूरे इलाके में अफरा-तफरी मच गई और लोग दहशत में घरों से बाहर निकल आए। हालात इतने भयावह थे कि खुद राष्ट्रपति भी स्थिति को लेकर चिंतित दिखे। प्रशासन ने तुरंत राहत बचाव कार्य शुरू कर दिए और लोगों से सतर्क रहने की अपील